this in my life. Oh, this is a queue. Sunrise to sunrise जैसा feel नहीं हो रहा है. Lot of people. चौथी बार नंदी हिल्स पे आया हूँ लेकिन आज मुझे फील हो रहा है कि कुछ लोग बोलते हैं कि नंदी हिल्स इज ओवर रेटेड. Hey, very good morning guys. सुबह के 3:30 बज रहे हैं यार और बहुत मुश्किल हुआ है उठने में, बहुत मुश्किल हुआ है. सिर्फ 2 घंटे सोए हैं. वैसे तो जब भी कोई बैंगलोर में पहली बार आता है तो कहाँ जाता है आपको पता ही होगा, नंदी हिल्स. तो मैं तो 3 बार जा चुका हूँ उसका. बैंगलोर में ये पहला डेस्टिनेशन है, एक पहला अट्रैक्शन है जो मैं कहीं पर दिखाने के लिए ले जा रहा हूँ बैंगलोर में. हालांकि इंडिया उसका तो पहले भी आ चुकी है लेकिन बैंगलोर में कहीं उसको ले नहीं गए. शादी के बाद हम लोग आए हैं. तो मैं जेपी नगर में रहता हूँ और यहाँ से डिस्टेंस जो है लगभग 70 किलोमीटर दिखा रहा है गूगल मैप के अनुसार. और आज जो है सनराइज 6:40 में है तो उम्मीद है पहुँच जाएंगे. 4 बजे निकलेंगे तो हाँ 4 बजे निकलेंगे तो आराम से हम 6 बजे तक पहुँच जाएंगे. Nandi Hills. Nandi Hills. Okay, let's go to Nandi. First, you tell me, you slept or not today? No. So you have not slept even 1 hour. Even 1 hour. Yep. You are whole awake. Wow. मैंने इसको बोला था, अगर 2:30 तक नींद नहीं आए तो मत सोना, क्योंकि 3 बजे उठना है. शायद वही हुआ है. हम तो भाई 12 बजे सो गए थे. मेरी तो आँख नहीं खुल गई है, मतलब कैसे मैं उठाऊँ. Okay, get wrapped up. Because I'm younger, so no need to much to take. Let's just still have energy. What do you wanna say? Like I'm old man. I didn't say that. Just say by yourself. Oh, okay. Yeah, you're comparing because I'm a girl, younger. You're giving yourself example so you can stay awake. That means I'm old man. Like I feel and like what tired. What is this hat? This is helmet, not hat. No. How is different? Yeah, because this is for the rider and this is for the back rider. I mean, passenger. Not a rider, passenger. इधर ही चलता है ना भाई अपने दिखाने का helmet. This is not safe. Just yeah, it is safe to keep you from away from the fine. Like just no. Just press this. No, this is too big for me. I just want to like this. Adjust. Okay. Did you do makeup? Makeup in the morning 3 a.m. for the riding? Oh my god. Why? Okay, no, it's fine. You look nice. How are you feeling? First time riding in the night? Oh my god, it's a bit scary. Scary? Yeah, because some car they will still make the horn. Yeah, even the road is free, steep, po. And when you are riding, suddenly you get scared, oh, which side to go, right? Yeah. But what about Bangalore traffic? Now no traffic, no? Now we have, like, how long we will reach there? 1 hour more. 1 hour more. Yeah. First time Nandi Hill. Yeah, enjoy your ride without traffic because while coming, we will have to face a lot of traffic. Oh my god. Yeah, same place. We came in 30 minutes, while going it will take 1.5 hours from here. I just think we come back home, we're safe. आगे जो है टॉल गेट है. आपको पता ही होगा अगर आप बैंगलोर में रहते हो तो. बस थोड़ा सा 2 मिनट का ब्रेक लिया है, बहुत दिन से बाइक राइड नहीं किया हो ना तो बॉडी पेन होने लगा है. रेडी टू गो अगेन? Yeah? Okay.
like this. And all three times I came in weekend movie. भाई साहब लाइन देखो, भाई साहब भीड़ देखो, और ये देखो बाइक का पार्किंग। यहाँ ही सिर्फ नहीं है, उसके पीछे भी है, और कार की पार्किंग उधर भी, ऊपर बाइक की पार्किंग है। लास्ट टाइम जब मैं 6 साल पहले आया था, मैं बता रहा हूँ, उस समय जितना भीड़ हुआ करता था उसका 10 गुना है अभी। अगर मुझे पता होता ना कितनी भीड़ हो गई है, तो मैं कभी वीकेंड में नहीं आऊँगा भाई। इट्स रियली रियली क्रेजी। हाउ आर यू फीलिंग क्राउड? You are in India. Welcome to the world's most populous country. Oh my God, so cool. ये वीकेंड की हालत है भाई साहब, ये देखो जाने। We have to take the ticket. No ticket. Come here, ticket is here. There is the queue. Oh, this is the queue. भीड़ में संघर्ष करते हुए फाइनली ये देखो टिकट भाई। 20 रुपीज टिकट प्राइस एंड 50 रुपीज फॉर पार्किंग। ये देखो क्या हालत है। वेलकम टू नंदी हिल्स। सनराइज पॉइंट व्यू। दो रास्ता है आपको पता ही है, एक इधर से एक इधर से। अगर आपको आते ही सुसु लग गया है तो लेफ्ट वाला लेके पहले कर लेना है, उसके बाद जाना है ऊपर। हम भी लग गया है। व्हाट यू सेड, इट्स नॉट लाइक थाईलैंड। Because in Thai, if you need to pee, you just find some gas station. And is every person will have a toilet. Yeah. But a tourist places, toilet definitely is there. This is a tourist place. That's why toilet is here. And not only here, on top also is there. This is the new one I see first time. Yeah. I know the another one which is top side. Just was surprised. Was it clean? Yeah, so clean. It was clean? Okay. Usually at public place, we don't find clean toilets. But it was clean for me also as well. Okay. Some people go this side, some people go this side. Just go the normal side, not at one side. Yeah. It's like hill, you know, we are on the top. And on this hill you can go every side and see. Yeah, it's very small. You can feel like it's an island. Like that, you can go all around. This is like a small trek. It takes 10 to 15 minutes to go on the side of the island. Not island, sorry, hilltop. Here, देखो map बना हुआ है नंदी हिल्स का। आप इस हिल के चारों तरफ एक्चुअली वॉक कर सकते हो, समझो ना, जैसे एक समंदर में छोटा सा आइलैंड जैसा होता है ना, ऐसे ही आइलैंड जैसा है हिल टॉप। नंबर वन इज एंट्रेंस। वी एंटर्ड फ्रॉम हियर। सनराइज व्यू इज 17, दैट मीन्स दैट कॉर्नर। पुलिस आउटपोस्ट, पुलिस क्वार्टर भी है यहाँ पर। lot of people, even I haven't seen that much people before. It's new for me as well. Thank you.
Where are the shouting? The sun has come up. In Thailand, people shouts like this? Huh? We are really quiet in public. You people don't enjoy, you know? We enjoy ourselves. Yeah, like... Quiet is enjoy. It is. We do in the private area only. We don't do in the public. सनराइज तो सनराइज जैसा फील नहीं हो रहा है, ऐसा लग रहा है सनसेट हो रहा है, बिल्कुल ऐसा लग नहीं रहा है कि मॉर्निंग, ऐसा लगता है शाम हो रहा है। और भाई आज का ये देखने के बाद ना, आज जो मैं आया हूँ चौथी बार नंदी हिल्स पे आया हूँ, लेकिन आज मुझे फील हो रहा है कि कुछ लोग बोलते हैं कि नंदी हिल्स इज़ ओवर रेटेड, तो मुझे आज वैसा ही लगा है कि नंदी हिल्स इज़ ओवर रेटेड। एक तो आप 2 से 2.5 घंटा ड्राइव करके आओ अर्ली मॉर्निंग, रात में सो नहीं पाओ, जगो, उसके बाद आओ हिल टॉप पे, और उसके बाद आपको ऐसा हिल्स और उससे इतनी ज़्यादा क्राउड देखने को मिलती है, मतलब आप क्या ही नेचर को एंजॉय करोगे, क्या ही व्यू का मजा लोगे आप, और व्यू भी कुछ खास नहीं है। तो आई थिंक इट डिपेंड्स ऑन द वेदर ऑल्सो, जैसे कि मैं इससे पहले जितनी बार भी आया था, मैं दिसंबर में आया था, एवरी टाइम आई केम इन दिसंबर आई एम सेइंग, सो व्हेन आई केम इन दिसंबर आई सॉ द क्लाउड्स, द लेयर ऑफ क्लाउड्स, या बिकॉज इन दिसंबर फेब्रुअरी, बिकॉज इन दिसंबर वी वर प्रिपेयरिंग फॉर द मैरिज। तो आई थिंक समर स्प्रिंग सीजन है, समर आ रहा है, विंटर ख़त्म हो रहा है, तो इसलिए बहुत ही नॉर्मल सा व्यू है। सो मैं कहूँगा अगर आना है तो भाई विंटर में आओ, नहीं तो मत, और इतना मेहनत करके इतना क्राउड 20 मिनट खड़ा होके जो है टिकट लेना, उसके बाद इस क्राउड को फेस करना, और व्यू भी ओके ओके, तो आई विल नॉट रिकमेंड कि आप इस टाइम में नंदी हिल्स पे आओ, तो फिर दिसंबर में और वीकडेज में आओ भाई, वीकेंड में कभी मत आना, वीकेंड में आने के बाद आपको यही देखने को मिलेगा। ये देखो भाई कैसे कचरा फैला हुआ है सब जगह, ये देखो क्या आप नेचर का मजा लोगे यहाँ पे ऐसे में। सो सनराइज द प्लेस इज इंपॉर्टेंट, सो वी बेटर एक्सप्लोर द नेचर। या मौर्या पाइन टॉप रेस्टोरेंट, चलो देखते हैं इसमें क्या सब है। कैसे कॉफ़ी, कॉफ़ी कैसे, टिकट लेना पहले थोड़े देर के बाद मिलेगा, अभी ओपन नहीं है। ओके ओके ठीक है, थैंक यू। रेस्टोरेंट ओपन नहीं हुआ है, थोड़ा देर में मिलेगा। 20 रुपीज़ का कॉफ़ी, सही है, नॉट बैड बिकॉज ऑफ द प्लेस। रेट देख लो यहाँ पे आप, 80 रुपीज़ इडली, 70 रुपीज़ पूरी, टी कॉफ़ी 20-20 है। बियर भी मिलता है यहाँ पर, यहाँ पर बैठ के बियर पी सकते हो। बडवाइजर मैगनम 320 है, जो कि मार्केट में आपको 230 का मिलता है। वाह, वी आर सिटिंग हियर एंजॉयिंग नंदी हिल्स। वेयर वाटर, वाटर वी हैव टू बाय हियर इन द स्टोर, रेस्टोरेंट नॉट अवेलेबल। या नाउ आई विल टेल यू अबाउट नंदी हिल्स। एक्चुअली हियर यू नो देयर वाज अ किंग हियर कॉल्ड टीपू सुल्तान, हिज कैपिटल वाज मैसूर व्हिच इज 4 hours फ्रॉम हियर। So this was his summer palace. So in summer he used to come here and stay here. इस रॉक पे आके बैठ गए हैं, चलो यहाँ पर कुछ एंजॉय कर लिया जाए शांति से। कम भीड़ है, कम लोग हैं यहाँ पर, और व्यू भी शानदार है, सामने अच्छा लग रहा है। सनसेट नहीं दिखा तो क्या हुआ, क्लाउड नहीं दिखा तो क्या हुआ, फिर भी ये यहाँ पर थोड़ा बेहतर फील हो रहा है, ताकि आज जो हम लोग आए हैं ऐसा तो लगे कि कुछ तो करके गए हैं, थोड़ा सा भी तो सुकून मिला। तो चलिए, और भी आपको कुछ नंदी हिल्स के बारे में जानना है तो भाई कमेंट कर देना। फिलहाल इतना डिसअपॉइंट मैं नहीं होता हूँ किसी प्लेस पे जाने के बाद, लेकिन आज मुझे थोड़ा सा फील हो रहा है, क्योंकि एक तो लाया के लिए बैंगलोर में ये पहला जगह है जहाँ हम इसको लेकर आए, सुबह इतना जल्दी, रात भर सोई नहीं है, सोई नहीं पाई है, और फिर हमें वैसा फील नहीं हुआ जैसा मेरा एक्सपेक्टेशन था, तो इसीलिए एनीवेज गाइस। Yeah, I like the weather. Weather. Okay. But for the view like cloud or sunrise,
I have seen some places were like really nice, like in my life already. But here it's like, yeah, it's okay, not bad. Yeah, but it's not like that always. What I am saying, it's about the timing and the weather. Yeah. That's all. Yeah. We cannot control the nature. Right. Yeah, इसीलिए हर लोगों का अलग experience होता है अलग अलग time में जाने का. वही मैं बोल रहा हूँ, मैं इससे पिछले तीन बार आया हूँ, वो अलग माहौल था, लेकिन वही 6 साल पहले आया था, लेकिन अभी अलग है. चलो guys, मिलते हैं अगले वीडियो में, तक के लिए गुड बाय, टेक केयर.